पिटबुल ने तो लास्ट वीडियो में ईगल को हरा दिया, लेकिन क्या पिटबुल का छोटा भाई बुलडॉग ईगल को हरा पाएगा? पहले पिटबुल आर्मी लाइक और सब्सक्राइब करो। देखो, पिटबुल की तरह बुलडॉग का मजबूत शरीर भी ईगल के वारों को झेल लेगा और बुलडॉग भी ईगल को आराम से हरा देगा। ये आपकी गलत फहमी है, क्योंकि एक बुलडॉग पिटबुल से काफी छोटा होता है, जिसका वजन सिर्फ 20 से 25 किलो होता है, और एक ईगल 30 से 40 किलो के हिरण को आराम से उठा सकता है। पहले तो ईगल घायल करेगा, फिर आसमान में इतना ऊपर ले जाएगा कि बुलडॉग बेहोश हो जाए, फिर आराम से किसी पेड़ पे दावत करेगा। कोई ऐसा जानवर कमेंट करो जो ईगल